हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आपकी फेसबुक स्टोरी में साउंड प्रॉब्लम शो हो रही है। फ्रेंड्स, आप जैसे अपने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और वहां पर फ्रेंड्स आप साउंड है प्ले कर रहे हैं, सॉरी फेसबुक स्टोरी को प्ले कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो वहां पर आपको साउंड शो नहीं हो रहा है, सुनाई नहीं दे रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे एंड कैसे सॉल्व करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए क्या करना होगा, फर्स्ट में आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ से मोबाइल की सेटिंग्स ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एप्स का। ये अलग अलग डिवाइस में अलग अलग नेम से हो सकता है, जैसे कि एप्स, एप्लीकेशन, ऐप मैनेजर या ऐप मैनेजमेंट। जिस भी नेम से होगा उस पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ से सी ऑल एप्स पे क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल की ऑल एप्लीकेशन यहाँ पर शो हो जाएगी। इसके अंदर से फेसबुक एप्लीकेशन पर क्लिक करना होगा। यहाँ से फ्रेंड्स आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके ओके कर देना है। जैसे ही फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके ओके करेंगे, अब यहाँ से एक और ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैश का। इस पे क्लिक करके क्लियर कैच कर देना है। अब बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके यहाँ पर नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है, इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना होगा। बैक आने के बाद फ्रेंड्स अब आपको क्या करना होगा, अब आपको फ्रेंड से अपने मोबाइल के अंदर फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करके साउंड प्ले करके चेक करना होगा। और एक बार है फ्रेंड्स, यहाँ से आपको नोटिफिकेशन बार से आपको एक बार साउंड अगर यहाँ पर चेक कर लेना है। साउंड को यहाँ से फ्रेंड्स एक बार देख लेना है कि साउंड ऑफ है या ऑन है। कई बार आपका साउंड की जो ये ऑफ रह जाती है, इसलिए भी आपको साउंड सुनाई नहीं देता है। तो यहाँ से चेक कर लेना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेनी होगी और सर्च बार में फेसबुक सर्च करना है। फेसबुक जैसे ही सर्च करते हैं, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन आएगा अपडेट का। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर अपडेट बता रहा है तो अपडेट पे क्लिक करके फेसबुक एप्लीकेशन को कम्प्लीटली अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद यहाँ से फ्रेंड्स बैक आना होगा। जैसे अब आप बैक आ जाते हैं तो अब आप देख पाएंगे फ्रेंड्स फेसबुक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और एक बार चेक कर लेना है स्टोरी में या कोई भी पोस्ट में साउंड सुनाई दे रहा है या नहीं। अगर फ्रेंड्स आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाती है तो आपको वीडियो को यहीं पर बैक करना है। अगर नहीं होती है तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अगेन आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम अपडेट या मोबाइल अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ से फ्रेंड्स अगर ये सिस्टम आप डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है तो अपने मोबाइल को एक बार इंस्टॉल डाउनलोड पे क्लिक करना है और आपके मोबाइल को एक बार कम्प्लीटली फुल अपडेट कर लेना होगा। इतना करने के बाद है फ्रेंड्स, इसे कम्प्लीटली अपडेट होने के बाद आपका मोबाइल एक बार ऑफ होगा, ऑफ होने के बाद ऑन हो जाएगा। फिर अब जैसे ही आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपको जो साउंड प्रॉब्लम शो हो रही थी स्टोरीज या पोस्ट में, वो प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगी। आई होप वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।